सो गाइज मेरे ही एक सब्सक्राइबर ने मुझे एक कमेंट किया कि भाई क्या होगा अगर हम एक टेबल फैन लें, उसके ऊपर तीनों पंखुड़ियों के ऊपर अनार लगा दे और फिर उन दोनों चीजों को एक साथ चला दे। तो इसमें सोचना क्या है यार। तो ये रहा टेबल फैन और इसकी पंखुड़ियों पर हमने लगा दी है 3 अनार। तो इन दोनों को एक साथ चलाते हैं और फिर आप खुद ही देख लो कि क्या होता है। हमारे तो खून में ही टाइटेनियम है, आप ऐसा कुछ भी घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा। तो बस देख लिया क्या होता है जब हम फैन के ऊपर अनार्स को लगाकर दोनों को एक साथ चलाते हैं। गाइस इसमें काफी ज्यादा मजा है और बॉस आपका ये जो आइडिया है काफी अच्छा था। इससे हमें बिल्कुल वैसा इफेक्ट देखने को मिला जैसा कि एवेंजर्स मूवी के अंदर डॉक्टर स्ट्रेंज का होता है। जैसे ही वो अपने हाथ से जादू की छड़ी को इस तरीके से घुमाता है तो कुछ ऐसा ही सर्कल हमें देखने को मिलता है, लेकिन हमने इसे रियल लाइफ में देखा। तो बॉस आपके आइडिया को सलाम। सो गाइस अगर आपके दिमाग में भी कोई आइडिया आ रहा है तो मुझे कमेंट्स में बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल बटन को दबाइएगा और मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।